فیس بک میسنجر اور وو کامرس کا آپس میں کس طرح سے رابطہ کروایا جائے اور یہ کیسے آپس میں گفتگو کریں, اگر میں آپ کو اردو میں بتاؤں کہ آپ کی سیلز امپروو ہو جائے, سیلز بڑھ جائے, اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک بہت ہی شاندار فل سٹیک ڈیولپر بلال صاحب موجود ہیں. بلال بھی آپ یہیں پہ موجود ہیں؟ بولے جی ہاں, ویری گڈ. تو ہم بھرپور تالیوں میں ان کا استقبال کریں گے اور دے وڈ بی گیونگ آس ڈیمو آف مور, بجائیے کہ سمپل ایک سیشن ہو تو وہ کچھ نہ کچھ ڈیمو کر کے, کچھ نہ کچھ حرکت کر کے آپ کو کوشش ہم کریں گے کہ آپ کو دکھا سکیں کہ وو کامرس اور فیس بک میسنجر ہینڈ ان ہینڈ چل کے سیلز کو کیسے امپروو کر سکتے ہیں. ا بگ راؤنڈ آف اپلاز فار بلال شاہد. تھینک یو. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ اچھا, جو لوگ باہر سے آئے ہیں میں انہیں ویلکم کروں گا, اور جیسا کہ کامران بھائی نے کہا کراچی والے تو اپنے ہی ہیں. سو لیٹس اسٹارٹ. سو نیکسٹ سلائڈ پلیز. So I'm a full stack developer and I work with WordPress technologies. Iske alawa aur bhi kafi sari technologies pe main kaam karta hu. Mera jo main area of focus hai wo WordPress, sorry, front end development hai. Iske alawa I teach about WordPress and web development at Tuts Plus and Udemy, aur I have also authored a book which was published by Peck Publishing. So let's start with a simple question. How many emails did you delete today? بہت سارے لوگ ہیں جو کہ کچھ نہ کچھ نمبرز بتا رہے ہیں. تو مطلب میل ڈیلیٹ کرنے کا ریزن کیا تھا ہمارا؟ ناٹ ریلیونٹ. اس کے علاوہ اس میں کچھ نہ کچھ یقیناً مارکیٹنگ کی بھی ای میلز ہوں گی جو کہ آپ کو مختلف کمپنیز کی طرف سے بھیجی گئی ہوں گی, اور اکثر یہ ہوتا ہے پاکستانی کمپنیز میں تو یہ بہت زیادہ ہوتا ہے کہ جب بھی ہم اپنا ای میل کسی جو ہے وہ ویب سائٹ میں ڈالتے ہیں سائن اپ ہونے کے لیے, تو ہمیں اور دوسرے پلیٹفارم سے جو ہے وہ ای میل آنا شروع ہو جاتی ہیں. سو ای میلز آر بورنگ, ٹھیک ہے, ای میلز کا جو ایرا ہے وہ اوور ہو چکا ہے. تو اگر ہم اسٹیٹس دیکھیں تو ای میل کا جو اوپن ریٹ ہے جو آج کل کے سینیریو میں ہے وہ 23% ہے. یعنی کہ اگر 100 لوگوں کو ای میل سینڈ ہوئی ہے تو اس میں سے صرف 23% بمشکل 23% ہوں گے جو کہ اپنی ای میلز کو کھولتے ہیں, اسے پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ ای میل میں جو لنک ہوتے ہیں, یعنی اگر کسی پروڈکٹ کا لنک دیا ہوا ہے اس کا جو کلک تھرو ریٹ ہے, سی ٹی آر ہے, وہ صرف 3.47% ہے. تو مطلب کہ اگر کوئی کمپنی ہے جو کہ ای میل کے تھرو اپنی مارکیٹنگ کیمپین چلا رہی ہے تو اس کو اتنی سکسیس نہیں ملے گی. پہلے یہ ہوتا تھا کہ ای میل جب نئی نئی آئی تھی تو وہ کافی سکسیسفل تھی, لیکن اب ایسا نہیں ہے. تو اس میں اگر ہم میسنجر کو دیکھیں تو اس کا جو اوپن ریٹ ہے وہ 95% ہے. اچھا, میں یہ بتا دوں میسنجر میں یہاں پہ کس کو بول رہا ہوں. میں یہاں پہ میسنجر جو ہے وہ کچھ ایپس کے لیے یوز کر رہا ہوں. یہ جو ورڈ میسنجر ہے میں یہاں پہ کچھ ایپس کے لیے یوز کر رہا ہوں, جس میں فیس بک میسنجر ہے, جس میں واٹس ایپ ہے, اور جس میں اور بھی میسیجنگ پلیٹ فارمز ہیں. تو ان میں سے کسی بھی ایپ پہ اگر آپ کے پاس کوئی نہ کوئی میسیج آتا ہے تو آپ کا جو فون ہے وہ وائبریٹ کرتا ہے اور آپ اس کو کھول کے دیکھتے ضرور ہیں. تو اس یہی وجہ ہے کہ ہمارے پاس جو میسنجر کا ریٹ ہے وہ 95% ہے اوپن ریٹ, اور اس میں جو کلک تھرو ریٹ ہے وہ 21.5% ہے. So what is messenger marketing? Messenger marketing uses messaging apps and platforms. اور جیسا کہ میں نے بتایا ان ایپس میں جو ہے ہمارے پاس فیس بک میسنجر بھی شامل ہے اور واٹس ایپ وغیرہ بھی شامل ہے, لیکن آج ہم اسپیسیفکلی جس ٹاپک کے بارے میں بات کریں گے, جی پلیز, جی جی, اس کا سورس میں نے یہ کافی ریسرچ کر کے نکالا ہے. اس کا سورس میں آپ کو ایک نہیں دے سکتا, لیکن میں آپ کو بعد میں دے سکتا ہوں کہ میں نے کہاں سے نکالے ہیں اسٹیٹس. تو میں نیچے میں نے سائٹ نہیں کیا ہوا, جی سوری. یہ ساری کمپنیز کا جو ہے ایک ایوریج نکالا ہے میں نے. اچھا, ڈفرینٹ انڈسٹریز میں جو ہے وہ ڈفرینٹ اسٹیٹس ہیں, لائک جو ہمارے پاس ان کے کنورژن ریٹس بھی الگ ہیں, ان کے کلک تھرو ریٹس بھی الگ ہیں. تو وہ کافی ڈیٹیلڈ ڈسکشن ہے اور وہ اسٹیٹس مطلب ہر انڈسٹری کے الگ الگ ہیں. ہم یہاں پہ ایک صرف ایک جنرل بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, تو میسیجز
हम अगर हमारे मोबाइल में रिसीव होते हैं तो हम उन्हें खोल के देखते ज़रूर हैं, तो ये बात साबित हो गई कि इट्स अ मोर कन्वीनियंट वे टू ग्रैब अटेंशन एंड टू रीच पीपल। तो हम उसी बारे में बात करेंगे आज कि हम जो है वो WooCommerce अगर हमारे स्टोर है तो हम उसमें किस तरह से जो है अपनी कन्वर्जन को और अपनी रिटेंशन को बेहतर बना सकते हैं बाय यूजिंग मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स। अच्छा, इसके लिए हम मैसेंजर मार्केटिंग के लिए जो टूल यूज़ करेंगे उसका नाम है मैनीचैट। बेसिकली फेसबुक ने जो है अपनी API एक एक्सपोज की हुई है मैसेंजर प्लेटफॉर्म के लिए, जिसके थ्रू हम अपने एप्लीकेशंस बना सकते हैं, अपने बॉट्स बना सकते हैं, अपनी सब्सक्राइबर लिस्ट बना सकते हैं। तो उस जो API है उसका कोई अभी हमारे पास मतलब समझिए कि डैशबोर्ड नहीं है, तो हमें उसको डेवलप करना पड़ता है। मैनीचैट ये काम जो है वो बहुत आसान कर देता है। इट्स टोटली फ्री टू यूज़। इसके डिफरेंट जो हैं वो प्राइसिंग टायर्स हैं, लेकिन ये मतलब इट्स टोटली फ्री टू यूज़। अच्छा, अब हम जो है वो देखते हैं कि मतलब डेमो हम एक छोटा सा करते हैं और हम अपने WooCommerce स्टोर को जो है वो मैनीचैट से इंटीग्रेट करते हैं। अच्छा, जो एड्रेस है वो है manychat.com। यहां पे मेरे पास लेफ्ट साइड पे टॉप पे जो है वो मेरा पेज आ रहा है जो कि मैंने फेसबुक से कनेक्ट किया हुआ है। फेसबुक में आपको दिखाता हूं, ये हमारा फेसबुक का पेज है, myawesomewebsite.tk। मैंने एक फ्री डोमेन लिया और उसको जो है गूगल क्लाउड इंस्टेंस से, गूगल क्लाउड कंप्यूटर से जो है मैंने उसको वहाँ पे एक अपाची का सर्वर बना के उसको उससे मैप करा दिया। तो यहाँ पे जो मेरे पास फेसबुक का पेज है, यहाँ मेरे पास एक पोस्ट डली हुई है, इट्स अबाउट माय डमी प्रोडक्ट जो कि है हुडी विद ज़िपर। तो बेसिकली अगर आप लोग, मेहरबानी होगी अगर आप लोग मोबाइल पर ये पेज खोलें, fb.com/myawesomewebsite.tk। अच्छा, मैनीचैट में जो है हमारे पास डिफरेंट फीचर्स हैं। इसमें हम ऑटो रिप्लाई कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, अपनी सब्सक्राइबर लिस्ट कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास मेन पेज पे सब्सक्राइबर के जो है वो स्टेट्स आ रहे हैं। अभी करंटली सिर्फ एक ही एक्टिव सब्सक्राइबर है जो कि मैं हूँ, और जैसे जैसे आप लोग सब्सक्राइब होते जाएंगे वो लोग यहाँ पे ऐड होते जाएंगे। सब्सक्राइब होने का जो तरीका है वो ये है कि जो हमारे पास पोस्ट है फेसबुक पे उस पर आपने कोई भी कमेंट करनी है एंड देन यू विल रिसीव अ मैसेंजर मैसेज। तो उस पर अगर आप रिप्लाई करेंगे तो आप जो है मेरी लिस्ट में ऐड हो जाएंगे। तो ये काम मैंने पहले से किया हुआ है, इसको दोबारा हम करके देखते हैं। मैं अपने WooCommerce स्टोर पर जा रहा हूँ, उसमें से एक प्रोडक्ट सेलेक्ट करके उसको फेसबुक में पोस्ट कर रहा हूँ। सो लेट्स शेयर दीज सनग्लासेस ऑन माय फेसबुक पेज। मैंने इसका लिंक कॉपी किया। और मैंने इसको पब्लिश कर दिया। अच्छा, बेसिकली अब मैंने पोस्ट जो है वो फेसबुक पे अपने पब्लिश कर दी है। अब मैनीचैट से उसको इंटीग्रेट करने का तरीका ये है कि मैं मैनीचैट के प्लेटफॉर्म पे जाऊंगा, यहाँ पे ग्रो टूल्स पे जाऊंगा,
और ग्रोथ टूल्स जो है हम समझ लें कि हमारे डिफरेंट तरीके हैं जिसकी जिसकी मदद से हम सब्सक्राइबर को ऐड कर सकते हैं अपनी लिस्ट में। तो हम जो टूल यूज करेंगे वो है कमेंट ग्रोथ टूल। बेसिकली उससे होता यह है कि हम फेसबुक की पोस्ट को जो है इंटीग्रेट कर देंगे मैनीशैट के साथ, और उस पर्टिकुलर पोस्ट पे जब कोई कमेंट करेगा तो वहां से जो है फिर हमारा सीक्वेंस स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हमारे पास सिलेक्ट अ पोस्ट का बटन आ रहा है, यहां से मैं अपनी पोस्ट सिलेक्ट करूंगा और फेसबुक की जो है कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। अगर हम चाह रहे हैं कि हम मतलब इस तरह कोई काम करें तो हमें यूज़र की कंसेंट लाजमी लेनी पड़ेगी, तो उस वजह से हमारी जो पोस्ट है उसमें एक्सप्लिसिटली मेंशन होना चाहिए कि भाई अगर आप इस पर कमेंट करते हैं तो यू विल बी सब्सक्राइब टू आवर लिस्ट एंड वी विल कॉन्टेक्ट यू ऑन मैसेंजर। तो ये चेक मार्क मैं इस पर ऑन करूँगा। ये हमारा ऑटो रिस्पांस मैसेज है। आप लोगों ने जिन जिन ने कमेंट किया है उनके पास पहला मैसेज एक आया होगा, ठीक है। तो उसको मैं यहाँ से जो है एडिट कर सकता हूँ। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ काफ़ी नीट फीचर्स हैं, लाइक मैं जो यूज़र की डिटेल्स हैं मैं वो यहाँ से एक्सेस कर सकता हूँ। अच्छा मेरे ट्रैक पैड ने जो है वो काम करना छोड़ दिया। माउस है किसी के पास? That type of message. तो बेसिकली हम यहां पे कर क्या रहे हैं कि जो भी यूजर हमारी प्रोडक्ट पे इंटरेस्ट शो करेगा हम उसको एक डिस्काउंट कूपन जो है वो सेंड कर देंगे। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है अपनी न्यू प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने का और अपनी रिटेंशन और अपनी सेल्स बढ़ाने का। ये हमने मैसेज जो है कॉन्फ़िगर कर लिया। उसके बाद हमारा जो है वो ऑप्ट इन मैसेज है। जब यूज़र हमारे पास रिप्लाई करेगा तो हम उसको एक और मैसेज सेंड करेंगे। अच्छा इस मैसेज में जो है हम कूपन कोड सेंड करेंगे। तो अब हम वूकॉमर्स में कूपन कोड जो है अपना वो कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे हम जो है कूपन की डिफरेंट एट्रीब्यूट सेट कर सकते हैं। अगर आपने फिक्स अमाउंट जो है वो ऑफ देना है तो आप वो कर सकते हैं, अगर आपने परसेंटेज ऑफ देना है तो वो कर सकते हैं। हमने जो है 50% ऑफ देना है सिर्फ इस एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे। तो हम यहाँ पे जो है परसेंट डिस्काउंट देंगे, कूपन अमाउंट इज 50%, सो विल टाइप 50 और हमने सिर्फ एक प्रोडक्ट पे डिस्काउंट देना है, तो वो प्रोडक्ट हम यहां से सिलेक्ट कर सकते हैं।
और अगर आप चाह रहे हैं कि एक कस्टमर एक ही दफ़ा ये कूपन यूज़ करे तो आप यहाँ पे लिमिट लगा सकते हैं, वो मैं अभी नहीं लगा रहा। तो बेसिकली हमारा कूपन बन गया है और ये हम जो है अपने मैसेज में इंक्लूड करके जिन जिन ने हमारे सब्सक्राइबर लिस्ट में सब्सक्राइब किया है उन्हें हम सेंड कर सकते हैं। ग्रो टूल हमारा रेडी है, आखिर में सिर्फ एक काम बाकी है, ये अभी इसकी करंट स्टेट जो है हम इसको ड्राफ्ट से हटा के एक्टिव कर देंगे। अच्छा, इसके बाद जो मैंने नई वाली पोस्ट की थी फेसबुक पे उस पर जो है ये टूल एक्टिव हो चुका है। आप लोगों ने एक्टिव करने से पहले जिन्होंने कमेंट किया है उनके पास कोई रिप्लाई नहीं आया होगा, उनके पास कोई मैसेज नहीं आया होगा, लेकिन अगर आप कमेंट करेंगे तो अब आपके पास जो है मैसेजेस आना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि पहले एक्टिव नहीं था और अब एक्टिव हो गया। तो बेसिकली ये हमारे पास नवेद अर्शद साहब का जो है मैसेज है। नवेद अर्शद कहाँ है? अच्छा, तो ये इन्होंने डायरेक्ट मुझे मैसेज किया है, मैं दूसरा मैसेज देखता हूँ। अच्छा नहीं नहीं अच्छा, तो जो यहाँ पे हमारे पास जो है क्लियर पिक्चर सामने आएगी, तो बेसिकली हुआ क्या है, जो हमारा पहला वाला मैसेज था वो ये था, हाय दानिश, हमने जो है फर्स्ट नेम का टैग यूज़ किया था, तो हाय दानिश थैंक्स फॉर लाइकिंग आवर प्रोडक्ट, प्लीज़ रिप्लाई बैक बाय टाइपिंग गेट डिस्काउंट एंड वी विल सेंड यू योर डिस्काउंट कोड। तो जब हमारे पास रिप्लाई आया गेट डिस्काउंट का, तो जो मैंने कूपन कोड पहले का बनाया हुआ था और जो मैसेज मैंने बनाया हुआ था वो पोस्ट हो गया आगे। तो बेसिकली यहाँ पे इस सारी एक्सरसाइज का जो मतलब है, जो मकसद है, वो ये है कि हम जहाँ पे अपनी ईमेल लिस्ट बिल्ड करते हैं तो वहाँ पे हम अपनी मैसेंजर लिस्ट भी बिल्ड करें, और वो मैसेंजर लिस्ट हमारे पास बिल्ड होके मैनी चैट में ऑडियंस के टैब में आ रही होगी। यहाँ से आप देख सकते हैं कि थोड़ी सी देर में कितने सारे लोगों ने जो है वो सब्सक्राइब कर लिया है, और यहाँ से मैं ये भी देख सकता हूँ कि कितने लोगों ने मुझे पुरानी वाली जो कमेंट है सॉरी पोस्ट है उससे सब्सक्राइब किया है, कितने लोगों ने सेकंड वाली पोस्ट जो है वो सब्सक्राइब किया है। सो ये ऑप्टेड इन थ्रू, ये पुरानी वाली पोस्ट है जो हुडी की थी, उससे 7 लोगों ने सब्सक्राइब किया है, और जो नई वाली पोस्ट है उससे तकरीबन 8 लोगों ने सब्सक्राइब किया है। तो इस पूरी ऑडियंस को जो है अब हम मैसेजेस ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं, तो जिस तरह हम मेल सेंड करते हैं उसी तरह हम इस पूरी ऑडियंस को मैसेजेस ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं, वो मैं आपको एक छोटा सा डेमो देता हूं। आगे जाके मैं अपनी ऑडियंस फिल्टर करूंगा। तो आप लोगों के पास जो है वो थोड़ी सी देर में मैसेजेस रिसीव हो जाएंगे। तो इस तरह जो है आप अपनी WooCommerce की जो प्रोडक्ट्स हैं आप उनको प्रमोट कर सकते हैं, अपनी कन्वर्जन और रिटेंशन, जो कस्टमर रिटेंशन है उसको आप बढ़ा सकते हैं। तो टाइम हमारे पास थोड़ा सा कम था इसलिए मैंने काफ़ी फास्ट लेके चला, तो अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चंस हैं या कुछ और पूछना है तो आप आगे जो है मुझसे हैप्पी वार में मिल सकते हैं। थैंक यू ऑल।